जिस बंदे से अल्लाह नाराज हो जाए ना, इससे बढ़कर कोई और बदबख्ती नहीं है। अल्लाह ताला से दुआ किया करें, ए अल्लाह आप मुझसे राजी हो जाएं, मैं बहुत कमज़ोर हूँ। तौबा करें, अल्लाह ताला की तरफ पलटें, ए अल्लाह मैं बड़ा कमज़ोर हूँ, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़ईफ़ुन फ़क़व्विनी। ये उमर बिन ख़त्ताब की दुआ थी। और उमर बिन ख़त्ताब आपको पता है फिजिकली बड़े स्ट्रॉन्ग थे। अब उमर बिन ख़त्ताब जैसा आदमी ये दुआ कर रहा है, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़ईफ़ुन फ़क़व्विनी, ए अल्लाह मैं बड़ा कमज़ोर हूँ, मुझे आप क़ुव्वत अता फरमाएं।